ये जिस वृक्ष को आप अभी देख रहे हैं ये कोई साधारण वृक्ष नहीं है, बल्कि इस वृक्ष से आज भी आती है भगवान श्री कृष्ण की बांसुरी की आवाज। मथुरा के मांट क्षेत्र में स्थित है वंशीवट। यहाँ भगवान श्री कृष्ण अपनी गाय चराने आते थे और इस वृक्ष पर बैठकर बांसुरी बजाते थे। वैसे तो ये वृक्ष आम वृक्ष की तरह ही है, लेकिन जब इस वृक्ष से कान लगाकर ध्यान से सुना जाता है तो इसमें से बांसुरी की आवाज सुनाई देती है। माना जाता है कि जब भगवान श्री कृष्ण इस पेड़ पर बैठकर बांसुरी बजाते थे तब इसमें एक दिव्य ऊर्जा उत्पन्न होती थी और उसी वजह से इस पेड़ पर आज भी वह ऊर्जा है जिस कारण बांसुरी की वही मधुर तान सुनाई देती है। कमेंट में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें।